का जो रोज रोज लाई लाई रखी देता है साग पात देखो जो कोई अथक होए साग और का खाइयो का खाइयो कहाँ दिलाए जो बाजार से लाए और कहाँ से लाए घर में हो तुम्हारे बाजार में जो ऐसा साग मिलो तुम्हें जो ऐसा मिलती करे जमीन रो कूड़ा लिपटो घास कूड़ा लिपटो हमारी थोड़ी निकल थोड़ी बैठी जा मैं मेरी ऐसा मिलत जैसे लाए पास बाजार में वैसे तो नहीं तुम्हें कुछ नहीं आओ जाता तुम बाजार उजार ना जाओ करे अपने आप ले आओ हम अपने आप नहीं करे अच्छा हम अपने आप ला में करे तो रोटी चौका बर्तन सब हम ही करता तो बाजार हम ही करने जाए करे फिर तुम्हारे मन को ना लाए पास तो लाइयो ना तो मन को करियो तभी तो मन को भी देखो दोस्तों जो साग अच्छा लगे जो साग कोई आई के कोई दिन हो तुम्हें कछु करनो ही नहीं आओ तो पता नहीं कितो सिखाने पड़ी कितो पढ़ाने पड़ी कल ही समझे बाजार ठीक इन्हें ना कछु करनो आओ दोस्तों तो कमेंट में बताइए जो साग रहा नहीं कि डांट दे अच्छो ना ये गया कमेंट में जरूर बताइए ठीक है तो हम डांट दी जैसे आप लोग बताइए वैसे करें ठीक।